को धोखा ना दे। मेरे नबी ने फरमाया मेरा उम्मती हर गुनाह कर सकता, दो नहीं कर सकता, एक झूठ कभी नहीं बोलेगा, एक धोखा कभी नहीं देगा। तुम झूठ ना बोलें, धोखा ना दें, जुल्म ना करें, ज़्यादती ना करें। जुल्म और ज़्यादती से अल्लाह का गज़ब हरकत में आ जाता है। मेरे नबी ने फरमाया मन आदा ज़िम्मियन फ़क़द आदानी, जिसने किसी गैर मुस्लिम को भी दुख पहुँचाया तो उसने मुझे दुख पहुँचाया। जिसने किसी गैर मुस्लिम को दुख पहुंचाया उसने मुझे दुख पहुंचाया। मेरे नबी ने तो अपने साथ रहने गैर मुस्लिमों के साथ इतनी रहमतुल लिल आलमीन का सबूत दिया।